तो फ्रेंड्स ये है आपकी डिजायर ZDI प्लस। जी हाँ, जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि हमारी गाड़ी जो कि आप देख सकते हैं 33,318 मीन्स 33,318 किलोमीटर चल चुकी है। तो मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि इतना किलोमीटर कंप्लीट होने के बाद में जो इसके टायर की कंडीशन है वो कैसी है, क्योंकि इसमें बार बार पंचर होता रहता है और उसमें रिपेयर करना पड़ता है। ब्रिजस्टोन इकोपिया के टायर हैं इसमें। जब मैंने लिया था तो अभी मैं टायर चेंज कराने का सोच रहा हूँ, बट अभी मैंने नहीं करवाया है, अभी जस्ट इसका रिपेयर ही करवाया टायर का। तो जैसे ही मैं करवाऊंगा मैं आपको वापस बताऊंगा। 33,000 किलोमीटर कंप्लीट होने के बाद हालत इस तरह की हो गई है, आप देख सकते हैं पूरे टायर्स लगभग घिस चुके हैं। ऐसा सभी टायरों में है, चारों के चारों टायर। इवन कहीं जगह पर कट भी लग चुके हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे कट लगा हुआ है। तो चलते चलते काफ़ी रफ हो गए 33,000 किलोमीटर के बाद।